सर मेरा नाम पंडित बिकी शर्मा ये जो दरबार माता चीची देवी के नाम से प्रसिद्ध है तो नीचे देख रहे हो नीचे चीची देवी है ऊपर वाली मल माता और तो साथ में चीची देवी के पिताजी है तो एक्चुअली छोटी कंजक होती है पिता के साथ जाती है ऐसे पिता गाय वगैरह चराने जाती है उनके साथ जाती है पिता से अलग हो जाती है जब पिता से अलग हो जाती है पिता को ढूंढने लगती तो पिता नहीं मिलते क्योंकि एक तलाई होती है तलाई के पास कुछ बच्चे वगैरह बैठे थे उन्होंने उनको पूछा कि क्या मेरे पिताजी मिले तो उन्होंने मजाक में बोल दिया कि आपके पिताजी इस तलाई में डूब गए हैं तो छोटी बच्ची थी अनजान थी तो उसने तलाई में स्नान लगा दी पिता ढूंढने लगे उसको बच्ची ने मिली उसने देखा कि तलाई के बाद डूबा उसकी जो चींची उंगलों थी पानी से बाहर दिखाई दे रही थी जब उसने बाहर निकाले देखा तो उसकी ही बेटी थी पिता को गुस्सा आया कि पता चला कि बच्चों ने मजाक में झूठ बोल रहा है तो पिता ने गुस्से में उनको शराब दे दिया बच्चों को उसमें महाजन बलादरी को ब्राह्मण बलादरी के लोग जो बैठे थे तो बाद में उनको उसकी हत्या लगी तो बाद में उन्हें बताया कि आपको इसे कुल देवी के रूप में मानोगे तभी आपका अभी जो महाजन और ब्राह्मण है वो कुल देवी मानते हैं चीची देवी इसलिए कोई शादी की भी रस्म होती है कोई शादी, शादी भी है? हाँ शादी वगैरह वो तो चलती रहती है बाकी जो बच्चा बोलता नहीं है कोई उसके चांदी की जीव की जैसे मन्नत करते हैं वो बोलने लगता है कोई स्किन के रिलेटिव कोई भी प्रॉब्लम है जैसे काले मर्चोगे नमक जाडू इसकी मन्नत करते हैं तो ठीक हो जाता है बच्चा जैसे हक लाता है या बिल्कुल ढूंढा है जब बिल्कुल गुंगा है हकलाता है जैसे भी है उसकी चांदी की जीव की मन्नत करती हैं तो ठीक हो जाता है